क्या नाम है थारो? गुरजात। गांव किस थारो? सादलो। ते जिलो किस लाग गयो? सिरसा। ते आ दवाइयों पहला तारा के दिक्कत थी? सांस छूट तो रहा मेरे खांसी आ गई सांस उठने लग गयो। पहला दवाई किटू लेता? तो ये सरसों और वाली कोई फायदा है सरसों ते आ सीसी आप कितनी सीसी पी लेता थे? अब सीसी 5 मिनट छुट्टी है मैं 3 सीसी 4 सीसी बाद में मेरे फायदे हो जब कदी मैं उठ पी लो। अब ठीक रहे हाँ शरीर? ठीक रहा है यही टाइम पियो बिजला बंद कर दिए मैंने। बस सीसी दिखा दे अब कि सीसी ली दिखी। मां मैंने बंद कर दी बस सीसी करी पड़ी है। आ देखिए अब दीजिए। हां ठीक है अब सांस ठीक रहे थारो? हाँ पहला कोई पेशाब शिव करना सांस चढ़ जान तो? हाँ पेशाब करने उठ तो कोई भी कोई जाना तो हाँ रब से मैं तो पानी लगा लियो नक्का बंदा पड़ गया। ठीक है।